अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। तो मैंने सोचा कि दोस्तों के साथ मुर्गे का शौक़ शेयर कर दूं। तो ये देखें, मुर्गा माशाल्लाह से बहुत अच्छा मुर्गा है, बहुत प्यारा मुर्गा है। मुर्गे का फेस चेक करें दोस्तों। और नेक्स्ट वीडियो में ये मुर्गा आगे दिखाता हूं मैं आपको। और मुर्गा इसके पल्ले चेक करें मुर्गे के। तो मैंने सोचा कि दिखा दूं आप दोस्तों को मुर्गे। तो जिस भाई को भी मुर्गा चाहिए हो या किसी किस्म की मुर्गे की जानकारी लेनी हो तो वो हमसे रब्ता कर सकता है कमेंट बॉक्स के अंदर। तो ये देखें, ये जावा मुर्गा है, रेज़ा है। तो देखें इसकी चोंच देखें कैसी है, माशाल्लाह से लीकदार चोंच है। और आँखें भी देखें, मुर्गे की आँखें कैसी हैं, प्यारी आँखें हैं। और मुर्गा देखें, ये माशाल्लाह से लंबी पूँछ का मुर्गा है। ये देख लें, चेक करें। तो अभी ये देखें, ये पट्ठा चेक करें, जावा पट्ठा है माशाल्लाह से। जो भी भाई लेना चाहे या कुछ भी हमसे पूछना चाहे तो हमारे कमेंट बॉक्स में रब्ता करे, तो इंशाल्लाह से उसको हम जवाब देंगे। तो ये देखें मुर्गा, ये जावा पट्ठा है और ये भी माशाल्लाह बहुत प्यारा पट्ठा है और बड़ा पट्ठा है। ये छोटे मुर्गों में से नहीं है, बड़ा पट्ठा है। तो देखें, ये देखें, ये असीलियत इसके अंदर मुकम्मल तौर पे है, मुकम्मल तरीके से असीलियत है इसके अंदर। तो अभी देखें, आगे मैं आपको और मुर्गा दिखाता हूँ। ये भी देखें, आगे इसके आगे ये देखें, इसका देखें, ये कैसा है, अच्छा है माशाल्लाह, खूबसूरत मुर्गा है। और ये हमारा बहुत ही बेहतरीन मुर्गा है। ये चेक करें, इसकी आंखें देखें मुर्गे की। अभी मैं आपको इसके पल्ले दिखाता हूँ। ये देखें, ये पल्ले हैं, ये देख लें। और उसके बाद जो मैं आपको इसकी टांगें भी दिखाता हूँ, कैसी टांगें हैं माशाल्लाह से। जो बंदा शौकीन हो रब्ता करे हमसे। जिस किस्म का मुर्गा या मुर्गी चाहिए तो भाई को मिल जाएगी। और जो भी सवाल हो हमसे कमेंट बॉक्स में पूछें। अल्लाह हाफ़िज़।